हेलो फ्रेंड्स, एयर टॉप इलेक्ट्रॉनिक्स से मैं आकिब रज़ा। आज की वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं कि एक आयरन की हेल्प से हम एलसीडी का कनेक्टर कितनी आसानी से बदल सकते हैं। किसी असेंबली की ज़रूरत नहीं पड़ेगी हमको। बने रहें हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। ये मेरे पास एक ओप्पो A3s की एलसीडी है जिसका कनेक्टर बिल्कुल ही ख़राब हो चुका है। ये देखिए, बीच से टूट गया है। इसको मैं आयरन की हेल्प से बदल कर दिखाऊंगा। ये कनेक्टर मैं एक पुरानी एलसीडी से निकाल कर लगाऊंगा। ये मेरे पास एक पुरानी एलसीडी इसी मॉडल की है जिसका जैक बिल्कुल सही कंडीशन में है। ये हमारा ख़राब जैक। ये हमारे पास 25 वाट का आयरन जिसकी बिट हमने हथौड़ी से कूट कर प्लेन बना लिए। इस आयरन को हम इस तरीके से लगा लेंगे। इसको पूरी तरीके से हीट होने देते हैं। इस पर पेस्ट लगा के देखते हैं। ये देखिए, हमारा आयरन अच्छी तरीके से हीट हो गया है। बिट को क्लीन करके हम एलसीडी फ्लेक्स को हम इस तरीके से आयरन की बिट पर रखेंगे, इस तरीके से, और थोड़ी देर इंतज़ार करते हैं। ये देखिए, हमारा कनेक्टर कितनी आसानी से अलग हो गया है। अब फ्लेक्स को हम क्लीन कर लेंगे। इसको अच्छी तरीके से आयरन की हेल्प से क्लीन कर लेंगे क्योंकि हमें इसके ऊपर दोबारा कनेक्टर लगाना है। ये देखिए, अच्छी तरीके से क्लीन हो चुका है। अब हम ख़राब एलसीडी लेंगे जिसका हमें जैक निकालना है। ये जैक हमारा ख़राब एलसीडी से हम निकाल रहे हैं। ये देखिए, बहुत ही आसानी से ये निकल गया है। अब इसको हम सही एलसीडी के ऊपर किस तरीके से फिक्स करते हैं वो देखना होगा। ये देखिए, हमारा कनेक्टर कितनी आसानी से आयरन की हेल्प से लग चुका है और बिल्कुल अच्छी तरीके से लगा है, बिल्कुल फिक्स हो गया है। इस तरीके से हम आयरन की हेल्प से एलसीडी के कनेक्टर या फ्लेक्स, चार्जिंग फ्लेक्स, कोई से भी कनेक्टर बड़ा आसानी से बदल सकते हैं।
हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल AR टॉप इलेक्ट्रॉनिक्स को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।